इमरान खान छड़ दे क्यों मरूं ट्रैक्टर ते चलदा बंदा बाणे क्यों नहीं लगा काम सन पहले तू दस लगा क्यों टायर थले आने आइन बिलावल ऊपर आइन दिक्कत है स्कूल पहुंच के आते ये सही मरने साढ़े पेटे पै बने बातों इन समझा ले खान साहब मेहरबानी करवाना क्यों मरना ने अचानक भी लेट हुई करिए सी बहना आए कि काम जा रहा मिट्टी ले आनी आई आज बिलावल तो मैं ते तू किधे बहना टकला साहब मैं बहना किदाई नहीं तुझे ये मेहरबानी करवा जड़ी साइकिल ना ये मेरी दित्ती बन जाओ ये तुसी घरू साडे चाहिए बिलावल जूते लेने आने साका मैं अंडे ते करवाना मन दो साइकिल हुन तुसी चोरी कीती बन जाओ थोड़ियां तांग्यालियां नहीं खत्म हो रही तो ये मेहरबानी करो मेरी मान दो बिलावल और तू बगा चा मैं थले पा लेना ट्राली ट्रैक्टर तू रोक कर टकला साहब मैं वेल्डिंग करानी आई मम्मी बहना थे आए मैंने लई बन जो आते आए तो मेहरबानी है जी खान साहब मेरे को गलती हो गई आ जड़ी थोड़ी साइकिल मैं लई गए ये मैं वंदा पास थोड़े को मांग कर दे दे आए तो मेरे को डटी तो त्रोट गई मैं को तो वेल्डिंग भी कराई लो सा ये लेनी ने तो ले लो मैं तो स्टेना वाह चाचू जी आ रोको आना खान साहब और उन्होंने साइकिल दी चोना दी बड़ी मेहरबानी जड़ी मैंने साइकिल दित्ती ने चोर शोर सी कोई ना सी इन भी कोई ना वे चोरी होन करेंदे तू है साडे पे चुना धो के पे होया जेड़ा काम चोरी कीता तेरे को मैं पूछ के ना ले गए सच कड़ी चोरी वाली गल खान मर्दियां अल्लाह सान को जीन जोगा छाड़ दे मुल्क ते बिल्कुल बिल्कुल असीं भी कोई ना चोरो बिलावल बिल्कुल ठीक आख्या मैं रुकना इनका बिलावल फिदा यार रे मुंह मारा पेसी कोई नाले नाल लेवन उदू तू संचोर चोरा दा तो बात तू साडे ट्रैक्टर ट्रालियां तो वनी साडे नाल असी कोई नहीं लेवन अपना 2 रुपये लगा वन वेल्डिंग करा ले तन वेल्डिंग करा के देऊगा और तू संचोर